एक बकरी शहर घूमने गई। पहली बार मॉल में घुसी तो उसे एस्केलेटर दिखाई दिया। बकरी बोली, वाह, ये सीढ़ी खुद चलती है। खुशी में उसने 10 बार ऊपर नीचे किया। फिर एक कपड़े की दुकान में घुसी, ट्रायल रूम देखा और अंदर जाकर बैठ गई। सेल्समैन बोला, मैडम क्या चाहिए? बकरी बोली, थोड़ा टाइम दो, मैं तो यहाँ बस रहने आई हूँ। तभी सिक्योरिटी आया और बोला, बकरी जी आप नहीं बकरी जी आप वीआईपी नहीं, वीआईपी से बाहर चलिए। बकरी बोली, वीआईपी मतलब वेरी इंटेलिजेंट पशु। पूरा मॉल हंसी से लोटपोट हो गया। झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलती